पहली गलती जो है वो हमारे घर से और दूसरी गलती हमारे माशरे से जो हमारे बच्चों को मिलती है इसमें बच्चों का तो कोई कसूर नहीं है अब जब हमारा बच्चा छोटा है उसने जब बोलना सीखा चाहिए तो ये था कि हमारा बच्चा जब बोलना सीखता तो उसकी ज़ुबान पे सबसे पहले कलमा जारी होता अल्लाबर लाला अल्लाहु रसूलुल्लाह ये लफ्ज़ जारी होते हैं लेकिन अफसोस सद अफसोस कि जब हमारा बच्चा बोलना सीखता है तोतली ज़ुबान है हमारे घरों में ये माहौल है हमारे माशरे में ये माहौल है गली महल्ले का ये माहौल है कि हम बिना गाली के बात ही नहीं करते ओ फलान डिमकान ओ फलाने मतलब कि कोई भी बात हमारी जो हम शुरू करेंगे बजाय इसके उसमें अल्लाह और उसके रसूल का नाम आता उसमें गाली आती है तो हमारे बच्चे ने उसको पिक किया उसको फॉलो किया उसको जहन में जगह दी फिर वैसे ही उसने बोलना सीखा क्योंकि बच्चा जिस जगह पर रहता है जिस माहौल में रहता है वो उसी तरह बड़ा होता है तो जब हमारा बच्चा बोलना सीखता है तो घरों का माहौल हमारे सामने है। तो सबसे पहले हमारा बच्चा क्या देता है गाली तो माँ खुश होती है मेरे बच्चे ने आज गाली दी है आज मेरा बच्चा बोलना सीख गया है आज मेरे बच्चे ने इतना कमाल की बात की है जो बड़े बड़े बंदे करते गए आज मेरे छोटे से बच्चे ने तोतली जुबान में वो बात की है काश के उस माँ ने यहाँ पर रोका होता कि बेटा ये बात ग़लत है ये बात दुरुस्त नहीं कहना क्या चाहिए था कि अल्ला अकबर ला इलाहा अला रसूलुल्लाह, लेकिन नहीं माहौल ही नहीं है तो ख़राबी यहाँ से पैदा हुई फिर बच्चे को जब एहसास दिलाया गया कि बेटा तूने अच्छा काम किया है ये काम अच्छा है तो फिर बात यहाँ तक ख़त्म नहीं होती और ये हकीकत है ये किसी किताब की बात नहीं है ये घरों का माहौल है मैंने खुद देखा है मेरे पास भी शिकायतें आती हैं बच्चे नाफरमान हो रहे हैं बच्चे कहना नहीं मान रहे तो फिर बात यहाँ तक ख़त्म नहीं हुई बल्कि रात को सबको इकट्ठा किया जाता है बताया जाता है कि आज हमारे बेटे ने बोलना सीखा है और पहला लफ्ज़ बोला है और क्या बोला है गाली दी है और फिर बाप कह रहा होता है कि बेटा जरा वो गाली दे के दिखाई फिर दादा भी कह रहा होता है कि बेटा जरा वो गाली जरा मुझे भी दे के दिखा अब बच्चे को उस चीज़ पर आमादा कर हैं, उसको सिखा रहेगा कौन माँ बाप घर का माहौल तो फिर गलती किसकी है बच्चे की न माँ बाप की गलती है अब जब बच्चे की सोच बन रही होती है तो हम उसके जहन में नफ़रतें अदावतें कुदूरतें बुक्स इनाद लड़ाई झगड़ा ये चीज़ें डालते गए ये नहीं डालते कि दीन क्या कहता है हमारा बच्चा जब बड़ा हुआ तो हमारी ख्वाहिश होती है कि हमारा बच्चा इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़े और इंग्लिश बोलना सीखे क्या होता है कि बच्चा स्कूल गया बोलना सीखा तो स्कूल में तो पहले इस्लामी माहौल है ही नहीं पहली खराबी घर में अब दूसरी खराबी जिनके हवाले करके आए अब मैं स्कूल की मुखालफत नहीं करता लेकिन हमें अपनी सोच को बदलना है हमने ये देखना है कि हम कर क्या रहे हैं हमारा बच्चा स्कूल पढ़ के आता है ना तो वो टिंकल टिंकल लिटल स्टार ये सीख के आ गया उसने बोलना शुरू कर दिया और हम बड़े खुश होते हैं और कहते हैं कि बच्चा ज़रा ये पोईम अपनी आंटी को सुना अपनी आप को सुना अपनी पुप्पी को सुना अपनी खाला को सुना अपने दादा को सुना अब हम ये सुनकर अपने बच्चे की आवाज़ सुनकर खुश हो रहे होते हैं और अंदर ही अंदर हम इस चीज़ से महरूम हो रहे होते गए कि हमारा बच्चा बजाए इसके जो पुईम उसने याद की है, रटी है वो पढ़ रहा होता रब न फिरली वली वाली दया वलिल मुक्म यौम यौम हिसाब दिन में पांच मरतबा पा उसने ये पढ़ना था महरूम किसने किया हमने किया बच्चे को दिन से दूर किसने किया हमने किया बच्चे की सोच ख़राब किसने कराई हमने कराई और हकीकत बात है मेरे भाइयों हकीकत है सोना जो है ना सोना इसको अगर आप ऐसे लेकर चले जाए ना बाज़ार में उसकी कीमत नहीं लगेगी मतलब जो होनी चाहिए वो नहीं लगेगी जब तक आप उस सोने को किसी सोना बनाने वाले के पास किसी जरगर के पास लेकर नहीं जाते किसी सुनार के पास लेकर नहीं जाते वो सोना अपनी पहचान दुनिया को नहीं करवा सकता अगर आप वो सोना ले जाएं लोहार की दुकान पे तो क्या अशर होगा वो लोहे के भाव पे बिकेगा अगर आप सोने को ले जाएंगे सुनार के पास तो वो बिकेगा सोने के भाव पे, फिर वो भट्टी में जलेगा फिर उसको थोड़ी से मारा जाएगा फिर उसको एक मखसूस शक्ल में ढाला जाएगा फिर उसको मार्केट में बाज़ार में पेश किया जाएगा फिर उसकी कीमत लगेगी तो हम क्या करते हैं हम जरा सोचें कि हमें जो अल्लाह ने नेमत से नवाजा रहमत से नवाजा तो क्या हमारा वो बच्चा सुनार के पास जा रहा है या लोहार के पास जा रहा है ये सोच किसने करनी है हमने करनी है हमारा बच्चा जहाँ पर इंग्लिश सीख रहा है क्या वहीं पर हमारा बच्चा रब जा मुकी मसलाती वमिन जरूरी जती व तकबल दुआ क्या ये दुआ भी सीख रहा है जहाँ दिन में दस बार बीस बार उसने इंग्लिश का लफज बोला वहाँ पर उसने पाँच मरतबा वालदान के लिए अजीज व अकालब के लिए दादा दादी के लिए बख्शिश के लफज बोले और ये जुबान वो मीठी ज़ुबान है कि रब ताला को इस ज़ुबान से निकला हुआ हर अच्छा जुमला पसंद है अगर बेटा माँ बाप के लिए दुआ मगफरत करे, तो इससे बड़ी नमत और खुशी और हो कोई नहीं सकती और देखे ना मेरे भाइयों हमारा बच्चा सोलह पढ़ गया इंजीनियर बन गया सोसाइटी में नाम हो गया लेकिन हमारी बद कि हमारा बच्चा हमारे मरने पर हमें वसल तक नहीं दे सकता उस डिग्री का क्या फ़ायदा कि जब हमारा ही बच्चा हमें गुस्ल नहीं दे सकता जब हमारा बच्चा हमें कफन नहीं दे सकता हमारा नमाज़ जनाजा नहीं पढ़ा सकता और मेरे भाइयों जिस भूल में हम फिर रहे हैं ना कि आज हम अपने बच्चों को अच्छी तालीम दिलवा के जाएंगे तो हमारे बच्चे का नाम होगा तो नाम तो हो गया लेकिन नाम तो दुनिया तक है दुनिया ख़त्म होने के बाद ज़िंदगी ख़त्म होने के बाद वो तो नाम ख़त्म हो गया हमारे मरने के बाद अगर हमारे बच्चे के पास स्कूल की तालीम है तो वो हमें इस कैसे करेगा